यह आदमी अब बहुत परेशान होने वाला है। उसने अभी देखा कि एक आदमी ने सोने की ईंटों से भरी कार को विमान से धक्का दे दिया। 3 कारों के बराबर सोना कुछ ही पलों में जमीन पर गिर पड़ा। फिर उसने विमान का दरवाजा खोला और पायलट को बंदूक दिखाकर विमान से कूदने को मजबूर कर दिया। जैसे ही लाल तीर संकेत आया, उसने तुरंत विमान को तेजी से दरवाजे की ओर धकेला और विमान अपनी सबसे ऊंची गति पर पहुंच गया। इंजन की तेज गर्जना के साथ विमान का संतुलन बिगड़ गया और वह सीधे एयरपोर्ट की ओर जा गिरा। दर्जनों लग्जरी कारें उस विमान के नीचे आकर कुचल गईं और विमान सामने बने शेड से टकराने ही वाला था। भाइयों ने तेजी से केबिन खोला, अपने कपड़े उतारे और प्लेन से बाहर निकल गए। इसके बाद जोरदार धमाका हुआ और भीड़-भाड़ वाले गोदाम पर सीधी टक्कर लगी। आसपास मौजूद पुलिस और सुरक्षा गार्ड सोने को देखकर खुद को रोक नहीं पाए और लूटने लगे। असल में ये सब कुछ सिर्फ लोगों का ध्यान भटकाने के लिए किया गया था, ताकि कुछ लोग एक कीमती चेन संपत्ति चुरा सकें। बाकी 2 लोग एक गुप्त कमरे में घुसे और बिना किसी रुकावट के मिशन पूरा कर लिया। सबसे बड़े भाई ने जाते-जाते एक सोने की ईंट छिपा ली, जो उसके पूरे जीवन को आरामदायक बनाने के लिए